तो दोस्तों ये थी हमारी आज की रेसिपी पापड़ा। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। इसको बनाना बहुत ही आसान है और बहुत कम चीज़ों में बन जाती है, तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन भी दबाएं मेरे हर वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो आइए चलते हैं हमारी रेसिपी की तरफ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल वीके फैमिली किचन। आज मैं लाई हूँ आपके लिए पापड़ा रेसिपी। उसके लिए मैंने ली है 100 ग्राम बेसन। बेसन को हम एक बाउल में निकाल लेंगे। अब इसमें मैं डालूंगी आधा चम्मच अजवाइन। हाथों में मसलकर उसमें डालना है। दो चुटकी बेकिंग सोडा, चार चुटकी हल्दी पाउडर, दो चम्मच इसमें मैं डाल रही हूँ ऑयल। अब ये सारी चीज़ों को मैं अच्छी तरह से मिक्स करती हूँ। इसको हम हाथ से मिक्स करें तो ज़्यादा बेहतर है। अब इसमें मैं थोड़ा थोड़ा करके पानी डालूंगी और इसको गूंद लूंगी। 3 चम्मच मैंने इसमें पानी डाला। अब इसको हम मिक्स करते जाएंगे। अगर पानी कम पड़ेगा तो हम इसमें फिर से डालेंगे। पानी आपको ज़्यादा नहीं डालना है। चम्मच की मदद से आप पानी डालते जाएं और आटा गूंदते जाएं। अगर कम लगे तो और भी पानी डालें, पर एक साथ पानी ना डालें। 2 चम्मच मैंने और पानी डाला। आटे को मैंने अच्छी तरह से गूंद लिया है। अब इसमें मैंने नमक डाला। अब आटे को हम 5 मिनट के लिए ढककर रख देते हैं। हमारे आटे को 5 मिनट हो चुके हैं। अब इसको मैं हाथों से अच्छी तरह से मसल लूंगी। एक चम्मच ऑयल डाला मैंने इस पे। इसको 5-6 मिनट तक अच्छी तरह से हाथों से मसलना है। इसको मसलना बहुत ही ज़रूरी होता है। आटा हमारा तैयार हो चुका है। अब मैं पापड़ा बनाऊंगी। नींबू जितना आप काट के रख लें। मैंने एक पेड़ा लिया, इसके ऐसा लंबा किया। मैंने चकला लिया है यहाँ पापड़ा को बनाने के लिए। अब इसको छुरी की मदद से निकाल ले। एक पापड़ा बनके तैयार हो गया है। अब मैं सारा पापड़ा इसी तरह से बना लेती हूँ। सारे पापड़ा मैंने बना लिए हैं। अब इसको मैं फ्राई करती हूँ। स्टोव को आपने लो रखना है। ये बहुत ही जल्दी सिक जाते हैं।
अब इसको मैं पलट लेती हूँ। अब इसको आराम से पलट ले, ये टूट जाता है। ये पक गई है, अब इसको मैं निकाल देती हूँ। बाकी पापड़ा को भी मैं तल लेती हूँ। ये भी पक चुके हैं, इसको मैं निकाल देती हूँ। हमारा पापड़ा बनके तैयार हो चुका है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। इसको मिर्ची के अचार के साथ या जलेबी के साथ खाया जाता है। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और मेरी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।